Adeem, Adnan, Faseeh, Shams, Suhail, Suhail, Usman Ali. आप लोग काइंडली अपने माइक्स खुद ही अनम्यूट कर लें. अफनान खान, इफ हैव एनी इशू आप किसी भी डेफिनेशन में भी अंडरस्टैंडेबल नहीं है, समझ नहीं आ रही, आप उसी वक्त से पूछ लें, मुझे अगले टॉपिक पे ना जाना. कम टू पेज नंबर 58, चैप्टर नंबर 20, स्टार्टिंग विद अ न्यू टॉपिक. मैं एक दफा रिवाइज करती हूँ हम लोगों ने अभी तक क्या क्या किया. First we started with nouns, sentence. Sorry, noun. Then we did kinds of nouns. उसके बाद we did singular and plural. Noun के संदर्भ में नहीं किया. Then we talked about adjectives. We have done different kinds of adjectives. After that we talked about articles, use of articles. After that we talked about personal pronouns. Reflexive pronouns. Then we talked about relative pronouns. And at the end we talked about interrogative pronouns. यहाँ तक अभी हमने सब कर लिया. अगर आपको पिछले किसी भी टॉपिक में किसी भी एक्सरसाइज में कोई भी इशू आता है तो यू पीपल कैन आस्क मी ताकि आपको इशू ना रहे. Today we're starting with chapter number 20. And the topic is verb, transitive and intransitive verbs. First of all, look at 179. Verb or asserts something about a person or. सबसे पहली और most important चीज जो verb के बारे में है, that is that verb is an action word. Verb tells you about action. Verb आपको action के बारे में बताता है. When any word represents action, that word is known as verb. This is clear definition लिखी हुई है आप page number 179. उसके बाद वो आपको तीन points बताता है. There are three points regarding what the verb tells you. Verb may tell you about a person or a thing. Persons के बारे में भी आपको बता सकता है और things के एक्शन के बारे में भी आपको बता सकता है. What is done to a person or thing? एक इंसान क्या कर रहा है, एक चीज क्या कर रही है, that is also told us in verb. What a person or thing is, is means state. किस state क्या है? Cat is dead. ठीक है? तो dead state. Then 108. Verb often consists of more than one word. Verb is a combination of uses. For example, singing, learn. Has been कौन सा verb है? Can you tell me? Is it the main verb or is it helping verb? Has been helping verb. That means there are two types of verb. One is main verb. One is helping verb. See? जी पूरा तीन हेडिंग देनी जैसे देन अगेन वो आपको डेफिनेशन दे रहा है. अ वर्ब इज अ वर्ड दैट टेल्स और असर्ट्स समथिंग अबाउट सम पर्सन और अ थिंग. यहां तक क्लियर है? देयर कैन बी टू काइंड ऑफ वर्ब. एक आपका मेन वर्ब है एंड वन इज योर हेल्पिंग वर्ब. मेन वर्ब कौन सा होता है? जिसकी थ्री फॉर्म है. फॉर एग्जांपल रन, रैन, जी बेटा, you want to ask something? सलमान अहमद, do you have a question? Shams, do you have a question? No, ma'am. Shams, आपने अपना पूरा नाम लिखा. Next time जब आप login करें, तो kindly अपना पूरा नाम लिख के रखें, ठीक है? ठीक है मैम. ओके, कम टू 181. रीड दीज सेंटेंसेस. द बॉय किक्स द फुटबॉल. द बॉय लाफ्स लाउड. इन सेंटेंस नंबर 1 द एक्शन डिड नॉट वर्क. किक्स
passes over the verb. Action passes over क्या मतलब है? आपके पास जो action word है that is kicks. किसी चीज़ को kick कर रहा है. And the next one is laugh. Laugh कौन कर रहा है? The boy is laughing. लेकिन laugh आगे convey हो रहा है किसी object को. ठीक है वहाँ पे simple लिखा हुआ है कि वो हंस कैसे रहा है. तो the two sentences are different. पहले sentence में the boy subject kicks verb football. क्या football? Subject verb football क्या हुआ? Object. Object. Very good. एक sentence में तीन चीजें होती हैं subject verb and object. सही बिल्कुल. तो यहाँ पे जो फुटबॉल है वो आपका ऑब्जेक्ट है. ठीक जो आपका वर्ब है वो कन्वे हो रहा है फुटबॉल आपके ऑब्जेक्ट. जबकि सेंटेंस में एक्शन ऑफ द वर्ब इज ट्रांसफर एक्शन ट्रांसफर हो जाता है ऑब्जेक्ट दोस ऑब्जेक्ट और सॉरी दैट व्हिच कैन ट्रांसफर द इट्स एक्शन टू ऑब्जेक्ट इज नोन एज ट्रांसलेटर. And the second one, the laughs. Laughs are किसी चीज़ को कमी नहीं हो रहा. So this is intransitive. नीचे definition देखें. In sentence number one, the action denoted by the verb kicks passes over to the doer or subject boy to some object football. The verb kicks is therefore a transitive verb. In sentence two, denoted by the verb love stops with the subject and does not pass over the object. The verb loves is therefore an intransitive verb. Clear? मुझे intransitive verb समझ में नहीं आया. अच्छा आप सब देखें. Sorry, sentence देखें 181. Can you see 181? Yes, yes, ma'am. आपको दो सेंटेंसेस दिए हुए हैं. सेंटेंस नंबर वन एंड सेंटेंस नंबर टू. समझ आ रही है? अच्छा अब आप पहले सेंटेंस देखिए. द बॉय क्या है आपके पास? सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट है वर्ब. सब्जेक्ट किक्स क्या है आपके पास? वर्ब वर्क वर्ब है. और फुटबॉल क्या है? ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट. अब नीचे वाले सेंटेंस में आ जाइए. द बॉय क्या है? सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है. लाफ क्या है? ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट किस हो गया बच्चे? वर्ब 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 हंसना वर्ब है. लवली की है लवली क्या ऑब्जेक्ट है? नेम लवली नहीं ऑब्जेक्ट नहीं. देखें लवली बता रहा है कि हंसा कैसे गया. हंसना कैसा था? हंसी बहुत ऊंची था. So this last is here an adverb or an adjective. कि वो वर्ब को define कर रहा है. एक अगर ऊपर वाले सेंटेंस देखें kicks the football. तो फुटबॉल एक ऑब्जेक्ट है जबकि नीचे लावली एक ऑब्जेक्ट नहीं है. डिफरेंस समझ आया आपको? यस यस. एक सेंटेंस में आपके पास ऑब्जेक्ट है दूसरे सेंटेंस में आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं. आपके पास ऑब्जेक्ट होता है दैट सेंटेंस का जो वर्ब है आपके पास ट्रांसिटिव वर्ब है उस वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट हो. नीचे सेंटेंस है लफ्ज़ वाला उसमें आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं है. सो दैट वी इन ट्रांसिटिव वर्ब. आप समझ गए? यस मैम. यस ओके. इसको आप पढ़ें. नीचे डेफिनेशन दी हुई है टिल 182 को आप सारे रीड करें. इसमें आपको व्हाट इज अ ट्रांसिटिव वर्ब रीड करें फिर मुझे बताएं आपको क्या समझ आया.